सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है और इस मौसम में आए दिन खांसी और ज़ुकाम होते ही रहते हैं। तो खांसी ज़ुकाम होने पर आज मैं आपको एक घरेलू रेमेडी बताऊंगी जो हमारे किचन में ही अवेलेबल होती है और इस नुस्खे का उपयोग कर हम खांसी और ज़ुकाम को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं सुषमा और गर्वित मम्मा किचन एंड टिप्स में आपका स्वागत है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने ये 1 टेबलस्पून काली मिर्च ले ली है। अगर ये काउंट की जाए तो 75-80 के करीब काली मिर्च हैं और इससे आधी मैं लौंग लूँगी। ये 1 टेबलस्पून काली मिर्च ली और ये 1 टेबलस्पून ही लौंग ली है। लौंग जो है काली मिर्च की आधी है। इसको जब काउंट करेंगे तो ये 35-40 लौंग है। और अब इसको मैं लो फ्लेम पे 2 मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी, क्योंकि काली मिर्च और लौंग सर्दियों में हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और हमें कोल्ड से भी बचाते हैं। ये हमारी रोस्ट हो चुकी है काली मिर्च और लौंग। अब जो है मैं 2 इंच के करीब अदरक का टुकड़ा ले लूँगी। मैंने अदरक का टुकड़ा ले लिया है और इसको मैं पहले ऊपर से इसकी स्किन उतार लूँगी। स्किन उतारने के बाद ये मैंने छोटा सा एक दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है और इसी में मैं अदरक को रख कर 1 मिनट के लिए लो फ्लेम पे थोड़ा सा इसको गर्म कर लेंगे। और अब लौंग, काली मिर्च और दालचीनी को मैंने मिक्सी जार में डालकर ये बारीक पीस लिया है। आप किसी तरह से बारीक पीस लीजिए, पाउडर बना लीजिए इसका। और हम इसे कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। और ये मैं अदरक को ग्रेटर में से ग्रेट कर लूँगी, जिससे कि इसका जूस निकाल लेंगे हम। और इस तरह ये मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है। और अब इस अदरक के रस को या तो आप किसी कॉटन के पतले मसलिन के कपड़े में डालकर या फिर ऐसे छलनी में डालकर इसका रस निकाल लीजिए। या तो आप हाथों से प्रेस करके या स्पून से प्रेस करके इसका रस निकाल लीजिए। और इस तरह मैं इसे दबाकर इसका सारा रस निकाल लूँगी। ये रेमेडी हमें पहले से बना के नहीं रखनी। आप काली मिर्च, दालचीनी और लौंग का जो पाउडर है वो बनाकर रख लीजिए, उसे स्टोर करके रख लीजिए और बाद में जब ज़रूरत पड़े तब थोड़ा थोड़ा डालकर यूज़ कर लीजिए। और सारी चीज़ें हमें एट ए टाइम मिलानी है। ये मैंने 1 टेबलस्पून शहद ले लिया है। और अब इसके अंदर मैं 4 चुटकी जो हमने दालचीनी, लौंग और काली मिर्च का पाउडर बनाया था वो 4 चुटकी ये पाउडर मिलाऊंगी। अगर आप बच्चे के लिए ले रहे हो तो इसमें से 1 चुटकी से भी कम मिलाना। बच्चे को आप जो 1.25 साल का बच्चा होगा उसको ही देना है, उससे छोटे बच्चे को नहीं देना। और 1 चुटकी सेंधा नमक, क्योंकि सेंधा नमक जो है वो भी हमारे गले के लिए अच्छा होता है। ये मैंने हल्दी पाउडर लिया है 1 चुटकी। हल्दी पाउडर एंटीबायोटिक का काम करती है और ये भी सर्दी और कफ में आराम दिलाती है। और अब इसके अंदर मैं 1/2 टीस्पून अदरक का जूस डाल दूँगी। मैंने 2 बार ले लिया है तो 1/2 टीस्पून अदरक का जूस डाल दिया मैंने इसके अंदर। और अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये 1 टाइम के लिए हुआ है। इसे आप चाहें तो सुबह खाली पेट लीजिए और फिर उसके 15-20 मिनट तक कुछ नहीं खाना है आपको। और शाम को इसे आप सोते टाइम भी ले सकते हैं। तो ये 1 टीस्पून ले लीजिए।
खाली पेट और शाम को सोते टाइम, और 2-3 बार लेने से ही आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम पूरी तरह से गायब हो जाएंगे। आपको लगेगा ही नहीं कि खांसी और जुकाम हुआ था। अगर बच्चे के लिए लेना है तो बिल्कुल 1 चुटकी से कम हम सेंधा नमक लेंगे, आधी टीस्पून शहद लेंगे, 1 चुटकी से कम ये पाउडर लेंगे, 1 चुटकी से कम हल्दी पाउडर लेंगे, और बिल्कुल 1 बूंद अदरक का रस लेंगे बस। और इसे मिक्स करके बच्चे को दे देंगे। बस ध्यान रखना है, अदरक सिर्फ 1 बूंद होनी चाहिए अदरक का रस, और जो काली मिर्च का जो पाउडर है वो बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में होना चाहिए बच्चे के लिए। आई होप ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, और जिसको भी खांसी जुकाम में इस रेमेडी से आराम मिले प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। धन्यवाद।